एंटीबॉडीज़ वो वायरस के सामने काम आती है और वो वायरस का इन्फेक्शन बच्चे को वापस से नहीं लगता है। लेकिन एक बार एक वायरस का इन्फेक्शन होता है, बाद में दूसरी बार बच्चे को अलग वायरस से इन्फेक्शन होता है। तो अलग अलग वायरस इसका इन्फेक्शन होने से सबके सामने की धीरे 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 बच्चे की बॉडी में एंटीबॉडीज बनने लगती है और फिर वो वायरस के सामने बच्चा अच्छी तरह से फाइट कर पाता है। इसी तरह से उसकी इम्यूनिटी बिल्डअप होती है। तो रिपीटेड कफ कोल्ड होना इसका मतलब ये नहीं है कि बच्चे की इम्यूनिटी कम है। रिपीटेड कफ कोल्ड होने से अल्टीमेटली अगर बच्चे को फीवर आ रहा है, वो कफ कोल्ड कर रहा है, इसका मतलब कि वो इन्फेक्शन के सामने लड़ रहा है, फाइट कर रहा है, इसका मतलब कि उसकी इम्यूनिटी अच्छी है। थैंक यू।